जो मेरे हर दुख को अपने गले से लगा लेता है। अजी एक दोस्त है मेरा जो मेरे हर दुख को अपना बना लेता है। मैं आईना देखकर मुस्कुरा लेता हूँ, आईना मुझे देखकर मुस्कुरा लेता है। हमारी चुगली करने वाले खुद ही चुप हो जाते हैं। अब हमें जरूरत नहीं पड़ती उनको कहने की कि जी हमारी चुगली करने वाले खुद ही चुप हो जाते हैं। अब हमें जरूरत नहीं पड़ती उनको कहने की। और हमसे जलने वालों अब तो आदत डाल लो, क्योंकि हमें आदत हो गई है ट्रेंडिंग में रहने की। चेहरे पर ना आ जाइए जनाब,